अस्सलाम वालेकुम। सबा कुज़ीन में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं फ्राइड केक। उसके लिए हमें चाहिए होगा 1 कप मैदा, आधा कप चीनी, पिसी हुई चीनी, बेकिंग पाउडर, एसेंस, फूड कलर, 2 चम्मच तेल, 1 अंडा। अब चलिए हम लोग सारे सामग्री को मिक्स कर लेते हैं। सबसे पहले अंडा को फोड़ लेंगे। उसके बाद इसमें चीनी ऐड करेंगे। अब इसमें एसेंस डालेंगे। एसेंस बस 2 से 3 ड्रॉप डालना है। अब इसमें फूड कलर ऐड करते हैं। फूड कलर भी बस चुटकी भर डालेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अंडा और चीनी को अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें 2 चम्मच तेल ऐड करेंगे। तो मिक्स कर लेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ये मिक्स हो गया है। अब इसमें मैदा ऐड करेंगे। मैदा में बेकिंग पाउडर डाल चुके हैं हम 2 चम्मच, छोटी चम्मच से। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। एकदम आटे की तरह, जैसे आटे गूंदा जाता है वैसे ही आटा की तरह गूंद लेना है। इसमें आप थोड़ा और मैदा भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए डो बन के तैयार है। इसमें हम 2 चम्मच मैदा और ऐड किए थे। अब इसको 10 मिनट तक रेस्ट करने देते हैं। ये देखिए डो बन के तैयार है। 10 मिनट रेस्ट हो चुका है। अब इसको हम लोग शेप में देंगे। अब ऐसे ऐसे करेंगे। अब इसको कट कर लेते हैं। चलिए अब इसको शेप में देते हैं।
बस ऐसे ही कट करना है। ये देखिए ये कट हो चुका है ऐसे। अब इसे हम लोग डीप फ्राई करेंगे। ये देखिए तेल गर्म हो चुका है और लो फ्लेम पे ही रखेंगे। इसको फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए अब इसको पलट देते हैं। ये देखिए अब ये फ्राई हो चुका है। गैस ऑफ कर देते हैं। इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए बन के तैयार है फ्राई केक। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू।